आज तीसरे चरण की प्राकृतिक सांस्कृतिक प्रतीक संरक्षण लोकतंत्र संरक्षण अनवर यात्रा का तीसरा चरण सेंधवा के काजल माता मंदिर से पोरलाल खरते के नेतृत्व में प्रारंभ किया जा रहा है, जिसका समापन बताया जा रहा है कि आसपास के क्षेत्रों से गांवों से होते हुए नांगलवाड़ी भिड़देव पर जाकर उनकी यात्रा का समापन किया जा रहा है। इस अवसर पर गांव-गांव में ढोल मांदल से उनकी स्वागत करते हुए नजर आए। वहीं उसके साथ के चलने वाले हजारों की संख्या में उसके कार्यकर्ता इस यात्रा में शामिल होकर गांव-गांव में उसकी माला से स्वागत करते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं छोटे गांव में पूजा अर्चना करते हुए उनके